بسم الله الرحمن الرحيم. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ وَرَسُولِهِ لَا تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. سورة الحجرات ہے، اس کی پہلی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اس صورت میں اللہ رب العزت نے اسلامی معاشرے کی بنیادیں جن پر اسلامی معاشرہ تعمیر ہوتا ہے وہ ذکر فرمائی اور بڑی اہم ہدایات ہیں ہمارے معاشرے کے لیے، سوسائٹی کے لیے. ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے اور توجہ ہونا چاہیے. ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے پیش قدمی نہ کرو اور اللہ سے کرتے رہو، اللہ تعالی سننے والا جاننے والا ہے. اللہ اور اس کے رسول سے آگے قدم نہ بڑھاؤ، یہ ہدایت ہے. کیا مطلب ہے اس پر غور کیا جائے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بھی قدم اٹھاؤ تو اس میں اللہ تعالیٰ کا حکم دیکھو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی رہنمائی کو مد نظر رکھو، پھر قدم بڑھاؤ. اللہ اور اس کے رسول کے بغیر کوئی قدم نہ بڑھاؤ، ان کی مخالفت نہ کرو، ان کے حکم کو مد نظر رکھو، اللہ تعالیٰ کے حکم کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کو جو اللہ کا حکم ہے اس کو اپنے سامنے رکھو ہمیشہ. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ کوئی بھی ہمیں کام کرنا ہے، کوئی بھی پروگرام بنانا ہے، کوئی بھی منصوبہ بنانا ہے، کوئی بھی اپنی زندگی کا میں ڈیسیزن لینا ہے تو اس میں ہمیں فوراً نہیں کر لینا چاہیے بلکہ پہلے شریعت کی رہنمائی دیکھ لینا چاہیے. اللہ تعالیٰ کا کیا ارشاد ہے اس سلسلے میں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات فرمائی ہے. آگے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اے ایمان والو، اپنی آواز کو نبی کی آواز سے اونچی نہ کرو اور نبی سے زور زور سے ایسے باتیں نہ کرو جیسے تم ایک دوسرے سے آپس میں باتیں کرتے ہو، کہیں تمہارے اعمال ضائع نہ ہو جائیں اور تم کو احساس بھی نہ. تو یہ ادب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں صحابہ کو دیا گیا کہ اپنی آواز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے پست کر لو اور آپ کے ادب کا خیال کرو، ورنہ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں اگر تم گستاخی کرو گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. آج ہمارے لیے اس میں کیا ہدایت ہے کہ اگر ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی سنت بیان کرتے، آپ کی حدیث ہمیں سنا دے تو پھر ہماری آواز دب جانا چاہیے، پھر پست ہو جانا چاہیے. آپ کی آواز تو نہیں ہے لیکن آپ کے الفاظ اور آپ کے اقوال محفوظ ہیں، تو وہ جو سنائے گا وہ آپ ہی کا ترجمان ہوگا. اگر وہ معتبر شخص ہے، وہ عالم دین ہے، وہ ترجمان حدیث ہے تو وہ حدیث سنا رہا ہے تو گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ سنائے جا رہے ہیں. تو اگر کوئی حدیث سنائی جائے
तो फिर हमें आमन्ना और सद्दाक़ना कह लेना चाहिए, फिर अपनी बात नहीं रखना चाहिए उसके सामने, फिर बस हम अपनी बात वापस लेते हैं, यही बात मानी जाएगी जो हदीस में आई है, जो अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है उसी को मानना है हमें, फिर हम अपनी राय को वापस ले लेते हैं। ये नहीं होता है, बल्कि कभी कभार ऐसा होता है कि हम जो कहते हैं वही कर लेते हैं, चाहे आलिम दीन उलमा वो कोई दूसरी बात बता रहे हो हदीस के हवाले से या अल्लाह ताला के कलाम के हवाले से, तो भी हम अपनी बात को हम वापस नहीं लेते हैं, अपनी बात को एक एतबार से अपनी बात को उनकी बात के ऊपर रख लेते हैं। ये बहुत ही इस्लामी मुआशरे के ये आमाल नहीं है, ये मुसलमानों के काम नहीं है। फरमाया इन्नल लदीना यगुद्दून अस्वातहुम, जो अपनी आवाज़ को पस्त करते हैं, इंदा रसूलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, वही हैं जिनके दिल अल्लाह ने तक़वे के लिए आजमा लिए हैं और उनके लिए मग़फ़िरत है और उनके लिए अजर अज़ीम है। जो पस्त कर लेते हैं तो अल्लाह ताला ने फिर इनको जांच लिया है कि ये तक़वे वाले लोग हैं, अल्लाह ताला ने जांच के उनके बारे में ये फैसला फरमा दिया कि ये मुत्तकी और परहेजगार लोग हैं, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के सामने अपनी आवाज़ को पस्त कर ले, दबा ले रहे हैं कि अब हमारी हमारी आवाज़ नहीं चलेगी। अदब इसमें है, अदब करना, कुरान का अदब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का अदब और आपके तर्जुमान का अदब, आलिमों के सामने भी अगर वो वाकई वो ख्वाहिशात नफ्स पर अमल करने वाले नहीं हैं, वो उलमाए सू बुरे उलमा नहीं हैं, तो गोया कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाइबीन हैं, तो उनका भी अदब, अगर वो शरीयत की तर्जुमानी कर रहा हो, शरीयत के मनसब पर फाइज हो, तो उस वक्त कम से कम उनका अदब मलहूज रखना, ये गोया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नायब होने की हैसियत से हम कर रहे हैं, तो ये हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब तक ये बात पहुंचाएगी। आगे अल्लाह ताला ने एक बात इरशाद फरमाई जो अहम हिदायत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इन जाअकुम फासिकुन बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबु क़ौमन बिजहाला फतुसबिहु अला मा फ़अलतुम नादिमीन। ईमान वालों, अगर कोई फासिक बददीन बदकार शख्स कोई खबर तुम्हें बताए तो तहकीक कर लो, उस खबर को जांच लो, परख लो, उसकी सदाकत उसकी सच्चाई को समझ लो कि जो खबर ये सुना रहा है ये कैसी है, कहीं ऐसा ना हो कि तुम उस खबर पर अमल करके किसी कौम पर जहालत में हमला कर बैठो, फिर बाद में अपने किए पर शर्मिंदा हो जाओ, पछताना पड़े तुम्हें। तो ये बात शऊर की है, अक्ल की। अल्लाह ताला मुसलमानों को बाशऊर देखना चाहता है, शरीयत शऊर भी पैदा करना चाहती है, ये नहीं कि गाफिल रहें, कोई भी खबर आ गई अब हमने उसको फैला दिया, उसको आम कर दिया और उस पर अमल कर लिया, हालांकि वो खबर ही सिरे से गलत थी। तो तहकीक जस्तजू, और ये किसने कही है आपसे ये बात कि उसने, उसको किसने बताई है कि उसने, तो फिर पता चला कि वो जड़ी खराब थी, खोखली थी, वो खोदा पाड़ और निकला चूहा वाली बात थी, कोई बुनियाद नहीं थी उसकी। और अगर वो तहकीक नहीं करते तो क्या होता, वो राय का पर्वत बन जाता, तो इससे फिर बड़े फसाद पैदा होते हैं, झगड़े खड़े हो जाते हैं, बड़े बड़े मसाइल खड़े हो जाते हैं मुआशरे में, रिश्ते टूट जाते हैं, लड़ाइयाँ हो जाती हैं, झगड़े हो जाते हैं कि उसने ऐसा कह दिया, आदमी देश में आ गया तो आपने फौरन क्यों मान लिया, कच्चे कान के नहीं होना चाहिए मुसलमान। ये अल्लाह ताला फरमाता है कि कोई खबर सुनाई जाए तो वो सही है गलत है इसके बारे में खूब सोच लो, परख लो, उसकी सनद मालूम कर लो। ये
हदीसों की सनद भी मालूम करना चाहिए। बहुत सारी हदीसें गलत सलत लोग बयान कर देते हैं, आजकल व्हाट्सएप में फॉरवर्ड कर देते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, ये ख्वाब देखा, और जो इसको 10 लोगों तक पहुंचाएगा तो ऐसा हो जाएगा, जो नहीं पहुंचाएगा तो उसके ऐसा हो जाएगा। सारी बेबुनियाद बातें रहती हैं, गलत रहती हैं, वो मोबाइलों में चलती फिरती हैं ऐसे ही, और गौर भी नहीं करते लोग। हमारे भाई वो फॉरवर्ड भी करते रहते हैं, फैला देते हैं, और वो बिल्कुल ही गलत रहती है। तो ये अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, तहकीक कर लेना चाहिए, कोई भी बात ऐसे ही नहीं मानना चाहिए। कैसे, किसने कही आपसे ये बात? आजकल मीडिया है, मीडिया की सारी खबरें गलत रहती है, तो वो भी ये फासिको फाजिर है, ये बदकार है मीडिया। तो अगर वो कोई खबर सुनाए तो उसको भी ना मानो, पहले गौर कर लो कि सही है क्या, ये कहाँ से निकली है खबर। ये तो ये इस्लाम क्या है, शऊर का नाम, आगही का नाम है, अक्ल का नाम है, हमाकत का नाम नहीं है। अल्लाह ताला ये भी हमें बात इरशाद फरमाए। फिर आगे एक बात इरशाद फरमाई अल्लाह तबारक व तआला ने, वइन ताइफतानि मिनल मुमिनीन इक्ततलू फअस्लिहू बैनहुमा, अगर अहले ईमान की 2 जमातों में लड़ाई हो जाए, 2 पार्टियां आपस में दस्तोगरीबान हो जाए, दो कौमें मुसलमानों की वो आपस में लड़ने लगे, किसी भी तरह की यूनिटी हो, 2 मुसलमानों की वो लड़ने लगी, चाहे 2 खानदानों में लड़ाई हो गई, 2 जमातों में लड़ाई हो गई, 2 पार्टियों में लड़ाई हो गई, 2 मोहल्ले में लड़ाई हो गई, तो मुसलमानों की 2 कौमें आपस में दस्तोगरीबा हो जाए, उनमें लड़ाई हो जाए, इंतशार हो जाए, तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अहले ईमान तुम लोग उनमें सुलह कराओ। ये भी जिम्मेदारी है, सुलह कराने की जिम्मेदारी है। फइन बगत इहदाहुमा, अगर एक जमात दूसरी जमात पर ज्यादती कर रही है तो तुम सब मिलकर उस जालिम जमात के खिलाफ हो जाओ, बाइकाट करो, उससे लड़ो। किताल कहा जा रहा है, जो काफिरों से अहले हर्ब से जंग है ना, वो बात कही जा रही है। अगर 2 जमातें लड़े और एक ज्यादती कर रही हो तो उससे भी लड़ा जाएगा, ये कुरान का हुक्म है, वैसे ही लड़ा जाएगा जैसे एक अहले कुफ्र से लड़ा जाता है। फ़क़ातिलुल्लती तबगी, बागी जमात से भी लड़ा जाए, हत्ता तफी इला अम्रिल्लाह, यहाँ तक कि वो अल्लाह के हुक्म की तरफ रुजू कर ले वो जमात, तुम सब लड़ो उससे। जब वो अल्लाह के हुक्म को मान ले, जब वो तोबा कर ले और अपने जुल्म से बाज आ जाए, फ़असलिहु बैनहुम, फिर दोनों में सुलह करा लो, इसको झुका दो हक के सामने, और दोनों हक के सामने झुक जाए और अदल के साथ सुलह करा दो और इंसाफ को कायम रखो। فَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ, अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। अक्सर इंसाफ नहीं होता है, चाहे 2 खानदानों में लड़ाई हो, चाहे 2 लोगों में लड़ाई हो, एक का पार्ट ले लिया जाता है, किसी वजह से असर और रसूख ज्यादा है, माल में ज्यादा है, इज्जत जिसकी ज्यादा है, खानदानी वजाहत है, तो लोग उसकी तरफ हो जाते हैं सब। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि सुलह कराने में इंसाफ करो, किसी किसी की तरफदारी ना करो, ज्यादती करने वाले के खिलाफ होना चाहिए, सबको उसके खिलाफ होना चाहिए, तब सुलह होगी, और ये सुलह की सबसे बड़ी बुनियाद है। ये भी एक काम है कि ये सुलह कराना एक काम है मुसलमानों के जिम्मे, ये जरूरी है काम, इसके उसकी मुहिम होना चाहिए मुसलमानों के पास। इन्नमल मुमिनूना इख्वा, मोमिन सब भाई भाई, फअस्लिहू बैना अखवैकुम, अपने 2 भाइयों के दरमियान सुलह कराओ। अभी जमात की बात आई थी, अब 2 फर्द के बारे में भी आ गया है, अपने 2 भाइयों के दरमियान सुलह कराओ। अगर 2 भाई में भी लड़ाई हो, आप देखो कि किस किस में अनबन चल रही है, तो आप उनमें सुलह कराओ। अल्लाह ताला फरमा रहा है, वत्तकुल्ला, अल्लाह से डरते रहो, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए। अगर ऐसा करोगे, आपसी ताल्लुकात को दुरुस्त करोगे, तो रहमत के मुस्तहिक होगे, वरना अल्लाह ताला की रहमत नहीं मिलेगी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अला अदुल्लुकुम अला अफ़ज़ल मिन दरजति सियामी वस्सलाति वस्सदक़ति, قالوا بلى يا رسول الله, قال اصلاح ذات البين وفساد ذات البين هي الحالقه, कि मैं तुम्हें नफली नमाज, रोज़े, तहज्जुद और खूब नफली सदक़ात से बेहतर एक बात बताता हूँ, ज़रूर बताइए हज़रत। तो फरमाया कि ताल्लुकात को दुरुस्त करना,
लोगों के ताल्लुकात जो बिगड़े हुए हैं उनको दुरुस्त करना, या अपने और दूसरे के जो दरमियान बिगड़े हुए हैं उनको दुरुस्त करना, और ना इत्तेफाकी आपस की मुसलमानों की, ये दीन को मूंढने वाली है। जैसे उस तरह बाल को साफ कर देता है, ऐसे ना इत्तेफाकी दीन को ख़त्म कर देती है। नमाज रोज़े फिर ये दीन के लिए काफ़ी नहीं है। नफली नमाजें चल रही है और वो चल रही है और आपस में लड़ाई है, मन मोटाव है, तो ये दीन के लिए काफ़ी नहीं है। दीन इससे खत्म हो जाता है, दीन का सफाया हो जाता है इससे। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इसमें अपने भाइयों में सुलह कराओ। इसमें तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया झूठा भी नहीं है वो, अगर एक की दो मिला भी दे रहा है सुलह करने की गरज से, उसकी बात एक थी, उसने दो कह दी कि वो तो तुमसे ऐसा कह रहा था, तुम्हारी बड़ी तारीफ कर रहा था, उसने जरा सा इशारा आप ही निकाल दो उससे, आप ही कह दो, उसने गर्दन हिला दी, उसी को कह दिया अरे बड़ा तुम्हारी तारीफ कर रहा था वो, तो थोड़ा ज्यादा करके कह दिया। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसकी भी इजाजत है, ये झूठा नहीं कहलाएगा जो सुलह कराए। फिर आगे अल्लाह ताला ने चंद बातें इरशाद फरमाई है कि लड़ाइयाँ क्यों होती हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्ख़र क़ौमुन मिन क़ौमिन, कोई जमात किसी जमात का मजाक ना उड़ा। लोग मजाक उड़ाते हैं, हकीर समझते हैं, हंसते हैं, ये वो तो ऐसे हैं, वो खानदान पर हंसते हैं या फर्द पर हंसते हैं, कि ऐसा नहीं होना चाहिए। हो सकता है वही लोग बेहतर हो जिनका मजाक उड़ाया जा, कोई औरतें किसी औरत दूसरी औरतों का मजाक ना उड़ाएं, हो सकता है वही बेहतर हो जिनका मजाक उड़ाया जा रहा है। तो किसी को हल्का नहीं समझना चाहिए, चाहे वो कितना ही पस्त समझा जा रहा हो, लेकिन अहले ईमान को नहीं समझना चाहिए। वला तलमिज़ु अनफुसकुम, ताने ना दो। ताने देते हैं लोग खानदान के, और पुराने ज़माने में कोई काम करते थे तौबा कर चुके हैं फिर भी ताने देते हैं, तो ताने नहीं दो मोमिनों को, ताने ना दो अपने आप को, ताने ना दो, ये अल्लाह ताला फरमा रहा है। अपने आप को का मतलब अपने भाई को, क्योंकि तुम उसको दोगे वो तुम्हें देगा। और बुले लकब से ना पुकारो किसी को, हमारे यहाँ पूरे अलकाब भी नाम ही, हमें तो बहुत सारे लोगों का नाम ही ऐसा होता है कि वो बुरा लकब ही चल पड़ता, काना। अब वो काने के नाम से मशहूर हो गए, बेचारे का नाम ही और गुम हो गया उसमें। ऐसे बुरे अलकाब चले जाते हैं मुआशरे में, चल पड़ते हैं, जो उसको नापसंद भी है लेकिन लोग बोलते हैं उसका। तो कुरान शरीफ कह रहा है बुरे अलकाब से ना पुकारो, अच्छा अपने भाई का प्यारा नाम चुनो, जिससे उसकी इज्जत होती हो, उसका एहतराम होता हो, जिससे उसकी जिल्लत होती हो, सुबकी होती हो, उसको नापसंद हो, ऐसा नाम नहीं लेना चाहिए। बुरा लकब नहीं, चिड़ावनी नहीं बोलना चाहिए किसी की। अल्लाह तना बसुबिल अलकाब, और सबसे बुरी सिफत तो ईमान के बाद फिस्क है, वरना कोई बुरा नहीं है, चाहे लंगड़ा हो, काना हो, या किसी खानदान का हो, उससे क्या होता है, सब बराबर है। बुरे लकब से ना पुकारो, असल तो बुरा होना, बुरा अमल होना ही सबसे बुरा लकब है ईमान के बाद। और ईमान वालों बदगुमानी से बचो, बदगुमानी ये भी कुछ का कुछ बना देती है इंसान के अंदर ही, खिचड़ी पका देती है बदगुमानी। कुछ चीज होती है जरा सी होती है तो बहुत बड़ा कर देती है बदगुमानी, बल्कि नहीं भी होती है तब भी आपने सोच लिया अरे यार ये मेरी तरफ घूर के देख रहा था, अरे ये तो मेरी तरफ पीट करके बैठ गया, ये मुझसे बोला भी नहीं यार। अरे कोई भी मसला हो सकता है, अपने भाई का अच्छा मतलब निकालो, उसके किसी कौल का, उसके किसी अमल का अच्छा मतलब ले लेना चाहिए। क्यों सोच लिया आपने ये, बुरा गुमान क्यों ख्याल कर लिया, फिर उसी पर लड़ाई हो गई। तो बुरे गुमान ना करो। वला तजस्सुसू, किसी के ऐब तलाश ना करो, तोहमे ना लगो। लोग तोहमे लगते हैं, झांका ताकी करते हैं, सुनते हैं बातें दूसरों के ऊपर, दारोगा हो क्या, अरे अपने कामों से ताल्लुक रखो। कुछ लोगों के ऊपर हंसी आती है, बस इधर उधर की बातें मालूम करते रहते हैं, अच्छा क्या हुआ उनका, क्या हुआ उनका, क्या हुआ, बच्चों से पूछेंगे, झांकेंगे, तो फिर इससे क्या होता है, इत्तेफाकियां पैदा होती है। किसी के ऐब तलाश ना करो, किसी की राज की बातें ना जानो। वला तजस्सुसू, जासूसी ना करो। वला यग्तब बअदुकुम बअदा, गीबत ना करो। गीबत एक दूसरे की पीठ पीछे बुराइयां होती हैं, ये जो है एक नासूर है मुआशरे का, जो सड़ रहा है और सारे मुआशरे को मुताफिन किए हुए, कोई बचा हुआ नहीं है। आप उसकी करेंगे वो आपकी करेगा। एक मजलिस में बैठे हुए हैं लोग,
फिर वो उठ के चला गया उसकी करने लगते हैं, फिर उनमें से एक उठ के चला गया सब मिलके उसकी करेंगे, जब तक दो बचेंगे सब करते ही रहेंगे उसकी। वो कोई मजलिस हमारी वो नहीं होती गीबत से पाक, तो गीबत ना करो। क्या तुम ये चाहते हो कि अपने भाई का मुर्दार गोश्त खाओ? करे तुम इसको तो बड़ा नापसंद करते हो, तो ये भी तुम मुर्दार गोश्त खा रहे हो अपने भाई का मुर्दार का। कैसे? कि गायब है तो कुछ नहीं कर सकता, मरा हुआ है बेचारा, आप नोच नोच के खा लो उसको। अल्लाह ने कहा कि मुर्दार भाई अगर मरा हुआ होगा तो गोश्त खाओगे? नहीं खाओगे। ये जो किसी की इज्जत को लेना गोया कि उसका गोश्त खाना है, और मरा हुआ कैसे है कि अभी यहाँ होता तो वो फिर आपके लप्पड़ मार देता, या ऐसा मुंह देता कि आपके दांत टूट जाते, ऐसा जवाब देता दंदा शिकन कि फिर आपकी बोलती बंद हो जाती। लेकिन नहीं है तो जो चाहे कर लो, बेचारा मरा हुआ है। तो तुम अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाना पसंद नहीं करते हो, इसको क्यों कर लेते हो? अल्लाह से डरो, अल्लाह ताला तौबा करने वाला है, रहम करने वाला है। फिर आगे फरमाया कि हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया है, कौमों और खानदानों में हम बांटा है, पहचान के लिए बांटा है। इज्जत तो उसकी है जो अल्लाह से ज्यादा डरे, खानदानों से इज्जत नहीं होती है। अल्लाह ताला जानने वाला खबर रखने वाला है कि तकवा किसके दिल के अंदर है। इसलिए अपने आप को ज्यादा बड़ा नहीं समझो, बल्कि खानदानी एतबार से चाहे तुम कुछ भी हो, तकवा है तो तुम बड़े हो, वरना तो कोई बड़ा कोई छोटा नहीं। ये बातें बहुत ही अहम है जो मुआशरे में आम करना चाहिए, हमें अपने फर्द एतबार से शुरू करना चाहिए, अपने घर के एतबार से शुरू करना चाहिए, पूरे मुआशरे में कोशिश करना चाहिए कि इन बातों पर हमारा मुआशरा कायम हो। तो इंशाल्लाह ताला फिर अल्लाह हम पर रहम फरमाएगा। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबी।